हेलो गाइस, आज हम ओवर हीटिंग कंप्लेंट चेक करने वाले थे, जिसमें ओवर हीटिंग चेक करने के बाद थर्मोस्टेट वाल्व लीक निकला। वो किस प्रकार चेंज किया जाए वो आप इस वीडियो में देखोगे। ये भाई हमारी एल्बो है, पुरानी एल्बो जो लीक निकली है वो रिप्लेस करेंगे। इस प्रकार किया जाए। एल्बो डाल लें हम।
जब कर लेगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच सके। और धन्यवाद।